एक ऐसा वोल्केनो जो फटा तो पूरी दुनिया का अंत शुरू कर सकता है। ये वोल्केनो अमेरिका में है, लेकिन इनका लावा रिजर्वर 3 स्टेट के नीचे फैला है। अगर ये फटा तो 1000 किलोमीटर तक सब कुछ जल जाएगा और इससे पूरी पृथ्वी ठंडी पड़ सकती है। इसने पहले ही भी 3 बार पृथ्वी का क्लाइमेट बदल दिया है। अगला इरप्शन कब होगा कोई नहीं जानता। विज्ञान इसकी निगरानी कर रही है, लेकिन नेचर कभी कभी वार्निंग भी नहीं देती। येलोस्टोन टिकिंग टाइम बॉम्ब जैसा है।